मेरे घर में एक अष्टभुजा देवी की प्रतिमा थी। मैं उसके सामने जाकर खड़ा रहता हूँ और प्रतिज्ञा लेता हूँ, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए मैं क्रांति का सेतु बनकर दिखा, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए मैं प्राणार्पण करूंगा, प्रयत्न करूंगा। और मेरे शब्द थे, मारता मारता मरे तो गए, मराठी में, हिंदी में, मारते मारते मरने तक लड़ूंगा। शब्दों पर गौर कीजिए, मरने तक लड़ूंगा नहीं, मारता मारता मरने तक लड़ूंगा। इसके पहले नासिक जिले के जन्म पास बगूर इसके गांव में पहले मेरा 28 जन्म मई 1883 को हुआ था। मेरे पिताजी का नाम दामोदर पंत सावरकर व श्रीमती राधाबाई मेरी माताजी थी। दुर्भाग्यवश अल्पायु में जब मैं 9 वर्ष का था 1892 में मेरी माताजी व 16 वर्ष की आयु में 1899 में मेरे पिताजी का प्लेग की बीमारी के चलते निधन हो चुका था। मेरे बड़े भाई बाबा राव हम सब भाइयों को बचपन से ही रामायण और महाभारत पढ़कर सुनाते थे और छत्रपति शिवाजी महाराज की पूरी दिनचर्या से मेरा पहले ही परिचय हो चुका था। बचपन से ही मुझे माँ सरस्वती का आशीर्वाद था। इसके कारण मुझे पढ़ने लिखने का बड़ा शौक था। इतिहास की मुझे अच्छी जानकारी थी और मेरे प्रेरणा स्रोत थे, आदर्श थे छत्रपति शिवाजी महाराज। उन दिनों हिंदुस्तान पर विदेशी आक्रांताओं का कब्जा था और जो समाचार मेरे पास आते थे उनसे मैं बड़ा विचलित हो जाता था। और ऐसे ही मेरे प्रेरणा स्रोत बने चापेकर बंधु। प्लेग के दौरान पुणे में इंस्पेक्टर रैंड ने जो अत्याचार किए, उनसे आहत और पीड़ित होकर चापेकर बंधुओं ने कमिश्नर रैंड का 22 जून 1897 को खून कर दिया। अरे गोंदे आला रे आला। ये दुनिया का एकमात्र उदाहरण है जहां पर तीनों सगे भाई दामोदर पंत, बालकृष्ण व वासुदेव चापेकर देश के लिए फांसी के फंदे पर झूल गए। जब यह समाचार मुझ तक पहुंचा तो मैं काफी विचलित हो चुका था और ऐसा लगा था कि इस क्रांति की ज्वाला को अब आगे कौन बढ़ाएगा। वैसे भी वो मेरे अंदर सुलग ही चुकी थी और फिर मेरे घर में मेरे घर में एक अष्टभुजा देवी की प्रतिमा थी। मैं उसके सामने जाकर खड़ा रहता हूँ और प्रतिज्ञा लेता हूँ, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए मैं क्रांति का सेतु बनकर दिखा, स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए मैं प्राणार्पण करूंगा, प्रयत्न करूंगा। और मेरे शब्द थे, मारता मारता मरे तो गए, मराठी में, हिंदी में, मारते मारते मरने तक लड़ूंगा। शब्दों पर गौर कीजिए, मरने तक लड़ूंगा नहीं, मारता मारता मरने तक लड़ूंगा।